अरे पागल, मेरा छिलका कूड़े में क्यों फेंकता है? इसे सुखा, पाउडर बना और चेहरे पे लगा। ऐसी चमक दूंगा कि क्रीम भी शर्मा जाएगी रे। मेरी खाल उतार कर फेंकना बंद कर, मुझे छिलके सहित पानी में उबाल कर पी। तेरी पुरानी से पुरानी खांसी जड़ से उखाड़ फेंकूंगा रे। अरे मेरा छिलका मत फेंक, इसे पानी में उबाल और उस पानी को बालों में लगा। हेयर फॉल जड़ से खत्म कर दूंगा रे। मेरा बीच वाला सख्त हिस्सा फेंकने की हिम्मत मत करना, इसमें ब्रोमेलैन है। तेरे घुटनों का दर्द छू मंतर कर दूंगा रे। ओए लाडले, वीडियो देख लिया लेकिन फॉलो नहीं किया? जल्दी फॉलो कर ले रे और कमेंट में रे रे लिख दे रे।